आज मातृभाषा का दिनोत्सव है इंटरनेशनल डे ऑफ मदर लैंग्वेज यह है उस संदर्भ में अपना प्रोग्राम को भी संबंध है अपना घर में पहले अपना मातृभाषा अपने बच्चों को सिखाना है और सबसे पहला कल अपना हो मंत्री जी भी बोल रहे थे कि पहली चीज़ घर में अपना भाषा ही बात करना है वो कहाँ भी गए अमेरिका गए लंदन गए कहाँ भी गए पहले अपना मातृभाषा में घर में बात करना ये अत्यंत आवश्यक है अभी अपन नरेंद्र मोदी जी नॉर्थ ईस्टर्न के लिए अलग अलग सुविधा दिए हैं स्पेशल एफर्ट्स इधर दे रहे हैं उसी संदर्भ में कल हिंदी भाषा का तीन हजार लोगों का प्रोग्राम इधर लिया है तो ये नॉर्थ ईस्ट में रखना त्रिपुरा में वैसे इसमें एंकरेज देना लास्ट ईयर भी नॉर्थ ईस्ट काउंसिल मीटिंग गवर्नर्स का चीफ मुख्यमंत्री का इधर ही हुआ था तो ऐसे धीरे धीरे अपना नॉर्थ ईस्ट में पर्टिकुलरली त्रिपुरा में ये कार्यक्रम हो रहा है इसको बल दे रहा है प्रधानमंत्री उसको एडवांटेज लेके आगे जाने का है और आगे वाले दिने दिनों में अपन को ये नॉर्थ ईस्ट के लिए नॉर्थ ईस्ट एशिया के लिए त्रिपुरा एक गेटवे बनने वाला है अभी अपन ये बांग्लादेश से पोर्ट है पोर्ट जो है पोर्ट के लिए ब्रिज हो गया था उस टाइम पे पॉलिटिकल डिफरेंसेस उधर होने से वो इनाग्रेशन नहीं हुआ अभी उधर आए हैं थोड़ी दिनों में वो इनाग्रेशन होगा वो इनाग्रेशन होने के बाद উপর এই স্বীনায় আমরা আমাদের প্রচার এবং হঠাৎ করে কেন এই স্বদেশী জাগরণ মঞ্চ বা স্বদেশী ভাবনায় কেন আমরা উদ্বুদ্ধ হয়েছি আমরা যদি জানি যে আমাদের এই ভারতবর্ষ অর্থনৈতিকভাবে সমৃদ্ধশালী এবং আমরা সারা পৃথিবীর মধ্যে ফোর্থ ইকোনমি যদি হয়ে থাকে তাহলে তার নাম ভারতবর্ষ প্রায় একশো চল্লিশ কোটি মানুষের বসবাস আর এই একশো কোটির মধ্যে ভারতবর্ষ ফোর্থ ইকোনমি বিশ্বের মধ্যে এটা মানে এটা বিশ্বের কাছে তাক লাগিয়ে দেওয়ার মতো এবং আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী দাবি করছেন যে আমরা থার্ড ইকোনমি কান্ট্রি হিসেবে আমরা কিছুদিনের মধ্যেই পৌঁছে যাব এবং আমরা আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী আমাদেরকে একটা স্বপ্ন দেখিয়েছেন সেই স্বপ্নটা হচ্ছে যে আমরা দুই হাজার সাতচল্লিশে ভারতবর্ষের স্বাধীনতার একশো বছরের ভারতের কথা প্রধানমন্ত্রী বলছেন তো এইটা আমাদের কাছে একটা স্বপ্ন উনি দেখিয়েছেন আর এই স্বপ্নটাকে বাস্তবায়ন করার জন্য আমরা বিগত কিছুদিন আগেই দেখেছেন